ये हम पॉन्सिटिया के पास आ गए हैं। द मोस्ट हॉट सेलिंग फ्लावर इन द वर्ल्ड क्रिसमस पे, होली क्राइस्ट फ्लावर भी कहते हैं। और बहुत पिक्यूलियर किस्म का ये फ्लावर है। ये जो आप देख रहे हैं, ये इसके जो पेटल्स हैं, ये बेसिकली ब्रैक्ट्स हैं। इसके अंदर ये छोटे छोटे फ्लावर हैं। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो यूफोरबिया पल्चरेमा है। और क्योंकि बहुत सी स्पीसीज होती हैं, साइंटिफिक नेम इसलिए ज़रूरी है। अगर कोई किसी को कोई चीज़ सर्च करनी है तो एग्जैक्टली साइंटिफिक नेम से करेंगे तो वो आप समझ लें कहीं बैफल नहीं होंगे, किसी कंफ्यूजन नहीं होगी, आपको डायरेक्टली उस पीसी के अंदर आप पहुंच जाएंगे। तो इस टाइम पे अगर किसी को आप, बल्कि मैरी क्रिसमस होने चाहिए फॉर ऑल द क्रिश्चियंस जो भी हैं। और रेयर है उनको देने के लिए, वैसे भी नॉर्मली हर एक को दिया जा सकता है, ज़रूरी नहीं है। तो पूरी रो लगी हुई है इधर। इसको एक क्लोजअप होना चाहिए थोड़ा सा, ताकि और फील आ सके। मैं फूल देख रहा हूँ कौन सा बेस्ट क्लोजअप के लिए। ये हर घर में होना चाहिए। ये श्रब्स हैं और पहले साल ही फूल देना शुरू हो जाता है। इसको आप प्रून करते जाएं और ये बहुत ज़बरदस्त एक छोटा सा ट्री नुमा श्रब बनता है। जितनी प्रूनिंग अच्छी करेंगे उतने फूल ज़्यादा होंगे सही टाइम पे। गार्डनिंग क्लास में प्रूनिंग की भी पूरी क्लास होगी, कब कब कौन सी स्पीसीज को कब प्रून किया जाता है।